हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। आज हमारे पास है मर्सिडीज़ की GLE 250। इसके सस्पेंशन में नॉइज़ है। बने रहे मेरे चैनल में। इसका हेलो गाइस, अपन वेलकम देखते टू माय चैनल। आज हमारे पास आई ये मर्सिडीज़ की E250। इसका प्रॉब्लम ऐसा है कि गाड़ी का जो बैलेंस रॉड है वो राइट साइड की तरफ सरक गया है। उसके वजह से ये देखो, ये जो मार्किंग आया है, ये बैलेंस रॉड, ये देखो, ये लोरम में घस रहा है। उसके वजह से आवाज़ आ रही है। तो मैंने इंस्पेक्ट किया गाड़ी। इंस्पेक्ट करने के बाद में मेरे को इसका प्रॉब्लम ये समझ में आया कि इसके जो बैलेंस रॉड के बुश है, ये वाले बुश, ये वाले जो बुश है, ये बुश ख़राब हो गए। ये देखो, ये देखो, ये जो बुश में गैप दिख रहा है पीछे, ये गैप जो दिख रहा है, ये बैलेंस रॉड के बुश कट गए, जिसकी वजह से बैलेंस रॉड राइट लेफ्ट सरक रहा है जगह पे से। और इसके जो स्टेबलाइजर के बार है, ये वाले बार, ये बार भी ख़राब हो चुके हैं। देखो, इसका भी ये बुश कट गया है। तो देखते हैं, अभी मंगा के डालते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये पुराना वाला बैलेंस रॉड का बुश है, ये हमने खोल दिया। और ये पुराना वाला स्टेबलाइज़र का बार है, ये भी हम लोग ने खोल दिया। फिटिंग करके चलते हैं ट्रायल पे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये हम लोग ट्रायल ले रहे हैं गाड़ी का। गाड़ी में कोई भी आवाज़ नहीं है, आवाज़ बंद हो गया है गाड़ी का, कोई आवाज़ नहीं है गाड़ी में। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय चैनल, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।